Hello students, welcome to our another sound story. और इस बार की साउंड स्टोरी में क्या होने वाला है? Well, let's see. अब एक बार जो है चुन्नू जो है वो एक स्टोरी बुक पढ़ रहा था और उस स्टोरी बुक में जो है पछुआ हवा चलती है ना, वेस्ट विंड। तो वेस्ट विंड और सन दोनों आर्ग्यू कर रहे थे कि दोनों में कौन ज्यादा पावरफुल है। तो फिर वेस्ट विंड ने कहा, पछुआ हवा ने कहा, यू सी दैट मैन, तुम उस आदमी को देखते हो, मैं इतनी तेज से बहूंगा कि मैं उसके कोट को उड़ा दूंगा। और फिर जो है वो बहता गया ओके। लेकिन वो आदमी जो है वो अपने कोट को और मजबूती से पकड़ लिया। ओके। सन जो है वो मुस्कुराया, सन जो है वो स्माइल किया और वो चमकने लगा। धीरे धीरे सूरज जो है वो और गर्म होता गया, आदमी भी और ज्यादा गर्म होता गया और जब वो बर्दाश्त नहीं कर पाया तो उसने अपने कोट को उतार लिया। तो बताइए तो हवा और सन दोनों में कौन जीता? यस, द विंड लॉस्ट, द सन वन द मैच। ओके। चुन्नू को ये स्टोरी पढ़ के बड़ा मजा आया था एंड आई एम श्योर कि आपको भी मजा आया होगा, क्योंकि इस स्टोरी में हम लोग एक और चीज सीखने वाले हैं, दैट इज साउंड वो। कैसे लिखिएगा? वो वो। Alright, now we will practice some words that start with wo sound. Wo बोलते वक्त क्या करना है? मुंह को गोल करना है। Okay, like this. Wo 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 wo, ऐसे साउंड निकालना है। बोलिए तो फिर से, वो वो। और अब हम जो है कुछ ऐसे वर्ड्स को पढ़ेंगे that have wo sound in it. Wand, wo and wand, wo water, water, web, wet, wig, window, wing। एक बार फिर से मेरे साथ पढ़िए तो, wand, water, web, wet, wig, window, wing। ओके, चलिए अब इन वर्ड्स को पढ़ने की प्रैक्टिस के बाद पता ही है नेक्स्ट क्या है? यस, इट्स सॉन्ग टाइम। Wig. I see the clouds moving, wah wah wah. I see the kites flying, wah wah wah. I see the trees bending, wah wah wah. The wind is blowing strong. ओके, चलिए इस सॉन्ग को सुनने के बाद क्या करना है नेक्स्ट स्टेप? वेल, वी हैव टू डू सम राइटिंग प्रैक्टिस, इजंट इट? तो चलिए अब हम लोग राइटिंग टास्क पे चलते हैं। लेट्स गो। So what's the sound? Let's write the sound. Wo. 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 लिख लिया आपने? आपने वो साउंड लिखना सीखा? ऑलराइट। जब तक नहीं आप लिख पाते हैं, आप पहले प्रैक्टिस करिएगा, वीडियो को पॉज करके, और आप जो है लिखने की प्रैक्टिस करिएगा। वो वो। ऑलराइट, चलिए अब हम लोग कुछ वर्ड्स पढ़ते हैं फिर से दैट हैव वो साउंड इन इट। वो, ए, ब, वेब, वो, ए, ग, विग, वो, ए, swam, वो, ए, ड, wind। फिर से ट्राई करें। वो, ए, ब, web, वो, ए, ग, wig,
Walk, swam. Walk, wind. तो आपने भी इन वर्ड्स को पढ़ने की प्रैक्टिस की क्या? अगर आप नहीं पढ़े हैं तो आप वीडियो को पॉज करिएगा और पहले इनको पढ़ने की प्रैक्टिस करिएगा या वीडियो को थोड़ा सा रिवाइंड करके इसको पढ़ने की प्रैक्टिस करिएगा. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू प्रैक्टिस हाउ टू राइट वॉक एंड अदर साउंड्स. लेट्स राइट. और हाँ, लिखते वक्त आपको एक चीज और ध्यान रखना है कि लिखते वक्त हमेशा बोल के लिखना है. वॉक, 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 वॉक. फैंटास्टिक. अब दूसरे साउंड्स भी लिखे हैं हम. I, I, E, E, or, Z, Z. ग्रेट. तो चलिए, जब ये प्रैक्टिस पूरी हो गई तो हम लोग वापस चलते हैं और एक बार फिर से वो सॉन्ग सुन के देखते हैं. राइट? व्हाट सॉन्ग? I see the clouds moving, wah wah wah. I see the kites flying, wah wah wah. I see the trees bending, wah wah wah. The wind is blowing strong. अब एक बार मेरे साथ गाइएगा आप लोग. चलिए फिर से ट्राई करें. I see the clouds moving, wah wah wah. I see the kites flying, wah wah wah. I see the trees bending, wah wah wah. The wind is blowing strong. Great. चलिए फिर इसके साथ हमारा ये लेसन खत्म होता है. Let's meet with the next song sound story. Okay, bye bye.